में एक शरारती बंदर रहता था। वो लोगों की नकल करता, कभी चश्मा पहन लेता, कभी टोपी लगाकर बच्चों को चिढ़ाता। एक दिन बंदर ने सोचा, आज कुछ बड़ा मजा किया जाए। वो समोसे वाले की दुकान पर गया। जैसे ही समोसे तैयार हुए, फटाफट बंदर ने पूरा थाल उठाया और भागने लगा। समोसे वाला लकड़ी लेकर उसके पीछे दौड़ा। लोग हंस हंस कर तालियां बजाने लगे। भागते भागते बंदर पेड़ पर चढ़ गया, लेकिन जल्दी में समोसे नीचे गिर गए। नीचे कुत्ते, बच्चे और पक्षी सब समोसे खा गए और बंदर ऊपर बैठकर बस मुंह देखता रह गया। सब जोर जोर से हंसने लगे और बंदर ने सिर खुजाकर कहा, लगता है आज शरारत भारी पड़ गई।